हाय, दिस इज़ कासिम। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे डेटाबेस का क्रैश्ड टेबल कैसे हम फिक्स कर सकते हैं, उसको कैसे रिपेयर कर सकते हैं। एक्चुअली में इशू ये आया कि मेरा एक क्लाइंट था, उसको वूकॉमर्स का जब भी कोई ऑर्डर आता था तो वो बैकएंड पे आके उसका जो मेटा डाटा था, उसका वूकॉमर्स के टेबल था, वहाँ पे डाटा सेव नहीं होता था। तो बैकएंड पे आके उसका मेटा जो था वो क्योंकि एफटी था, इसलिए यहाँ पे 0 वैल्यूज शो करना है। ठीक, तो ये सारी यहाँ पे टोटल कॉस्ट कुछ भी शो नहीं हो रहा था। किस वजह से? क्योंकि उसका वो कॉमर्स का एक टेबल था जो कि इशू कर रहा था। यहाँ पे वो टेबल मेटा टेबल होता है। अगर आप उसको वो कॉमर्स ऑर्डर मेटा टेबल ये होता है जहाँ पे ऑर्डर्स का मेटा डाटा सेव होता है। इसके आप क्लिक करेंगे तो ये एक एरर देता है, वो कॉमर्स ऑर्डर मेटा टेबल नेम इज़ मार्क्ड एज क्रैश एंड शुड बी रिपेयर्ड। तो इसको हम कैसे रिपेयर करेंगे वो मैं आपको करके दिखाऊंगा इस वीडियो में। ठीक है, आपने एंड तक देखना। तो सबसे पहले आपने डेटाबेस का बैकअप ले लेना, यहाँ पे क्लिक करें, एक्सपोर्ट करें यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे आपने एक्सपोर्ट कर लेना इसको, ताकि आपके पास बैकअप हो। अगर कोई इशू आ जाता है रिपेयर में तो इसको हम दोबारा से अपलोड कर सकें। ओके, हमारा डेटाबेस का जो बैकअप है वो डाउनलोड हो चुका है। हम वापस जाते हैं और टेबल्स यहाँ से सिलेक्ट करने के बाद ये स्ट्रक्चर में आपने सेलेक्ट करना है। ठीक है, सारे टेबल यहाँ पे शो हो जाए। उसके बाद हमारा जो टेबल है हमने उसको सर्च कर लेना। तो हमारा टेबल है आइटम मेटा। एक दफ़ा दोबारा मैं करके क्लिक करके बता देता हूँ। तो ये आ रहा है। ठीक है, तो इसको हम कैसे कर सकते हैं पे? अच्छा, इस पर हम उस टेबल को चेक बॉक्स मार्क करेंगे उसको। ठीक है, उस टेबल को चेक करने के बाद हम नीचे ऑप्शन में आएंगे यहाँ पे, और यहाँ पे रिपेयर की ऑप्शन होगी, रिपेयर टेबल। ठीक है, इस पर आपने क्लिक कर देना कि रिपेयर टेबल्स करना है आपने। तो योर एसक्यूएल क्वेरी हैज बीन एग्जीक्यूटेड सक्सेसफुली फॉर विच टेबल्स, दिस इज़ द टेबल। ठीक है, और यहाँ पे सर्च करके टेबल के अंदर जाते हैं तो हमारा टेबल जो है फिक्स हो चुका है और ओपन हो गया। ठीक है, तो आई होप दिस वीडियो विल हेल्प यू टू फिक्स द प्रॉब्लम इन द डेटाबेस टेबल्स। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसको ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, और मिलता हूँ मैं इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।